हे गाइस, जी हाँ गाइस, तो आज मैं साउंड क्वालिटी चेक करवाने वाला हूँ। जी हाँ गाइस, मेरे हैंड में Redmi Note 9 Pro और ये हैंड में Redmi Note 9 Pro Max। जी हाँ गाइस, कुछ दिनों पहले मेरे एक वीडियो पे जो एक कंपैरिजन वाला वीडियो बनाया था साउंड क्वालिटी चेक के ऊपर, तो उसमें कमेंट आया कि आप एक कंपैरिजन करवाइए Redmi Note 9 Pro वर्सेस Redmi Note 9 Pro Max की साउंड क्वालिटी चेक करवाइए। आखिर ये दोनों में से कौन सा बेहतर, किस फोन का बेहतर साउंड क्वालिटी है। तो गाइस आज आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आया हूँ। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करते हुए आप देख रहे हैं टेक्निकल किंग, मैं अखलाक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं मेरे पास है Redmi Note 9 Pro, ये रहा व्हाइट कलर में, और ये रहा Redmi Note 9 Pro Max। जी हाँ गाइस, ये ब्लू कलर में देख सकते हैं। तो गाइस चलिए हम सबसे पहले आपको दोनों को एक बार में आपको चला के दिखाएंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं क्या क्वालिटी इसके अंदर दी गई है। जैसा कि देख सकते हैं NCS का म्यूजिक है और दोनों को एक साथ हम यूज़ करेंगे। देख सकते हैं ये भी चला और आपको क्वालिटी दिखाता हूँ। जैसा कि आपको दोनों Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max को दोनों को एक साथ प्ले करके दिखाया NCS म्यूजिक को, तो आपको अलग अलग दिखाते हैं। देख सकते हैं ये फ़ोन है Redmi Note 9 Pro, ये देख सकते हैं, इसको मैं प्ले करके दिखाता हूँ। I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hour. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really slaving, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends. I'll be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I've been gonna be and I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking it out when I'm back with the whip. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going to say. तो गाइस जैसा कि आपको Redmi Note 9 Pro को लगभग 1 मिनट प्ले करके आपको दिखाया, और उसके बाद चलिए आप Redmi Note 9 Pro Max का भी आप प्ले करके आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए गाइस, यही बिल्कुल सेम सॉन्ग है, साउंड भी बिल्कुल एक जगह दी गई जैसा कि Redmi Note 9 Pro में और Redmi Note 9 Pro Max में भी। I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really slaving, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I'll be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I've been gonna be and I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking it out when I'm back with the whip. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going to say. तो गाइस जैसा कि आपको बिल्कुल एक एक मिनट Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9 Pro Max की साउंड क्वालिटी चेक करवा के दिखाया। तो गाइस आप जरूर कमेंट कीजिए, जैसा आपको सुनाई दिया होगा आप बिल्कुल एक बार जरूर कमेंट कीजिए। चलिए मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ, ये दोनों में से कौन बेहतर, किसका बेहतर साउंड क्वालिटी है। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9 Pro Max का बिल्कुल अच्छी तरह से आपको साउंड क्वालिटी चेक करवाया, और आप लोग जैसा कि सुने बिल्कुल आपको लाइव प्रूफ दिखवाया। तो गाइस यहाँ पर बात रही मेरा ओपिनियन का, आप लोग तो सुन चुके होंगे और मुझे उम्मीद है आप कमेंट भी कर चुके हैं कि ये दोनों फोन में से किसका अच्छा क्वालिटी साउंड है। तो गाइस जैसा कि मेरा ओपिनियन रहता है कि यहाँ पर ये दोनों फोन में से जो बेहतर साउंड क्वालिटी है वो है Redmi Note 9 Pro की। जी गाइस, आप अगर ये दोनों फोन में से Redmi Note 9 Pro या Redmi Note 9 Pro Max में आप अगर साउंड क्वालिटी देखकर आप एक परचेस करना चाहते हैं फोन को, तो आप Redmi Note 9 Pro को परचेस कीजिए। क्योंकि साउंड क्वालिटी की बात की जाए, Redmi Note 9 Pro में एक अच्छी लाउडनेस साउंड क्वालिटी मिल जाती है, जो कि मतलब हल्का फर्क आता है, और बेस क्वालिटी वो भी एक अच्छी क्वालिटी का आती है जो एक Redmi Note 9 Pro Max में शायद नहीं मिल पाती। वैसे ज्यादा का डिफरेंट नहीं है, हल्का सा डिफरेंट है, लेकिन डिफरेंट है। जैसा कि मैं आप लोगों के लिए एक पर्सनली वीडियो सिर्फ साउंड क्वालिटी के ऊपर लेकर आया।
तो मुझे उम्मीद है कि आप कमेंट भी कर चुके हैं ये दोनों फोन में से बेहतर किसका साउंड क्वालिटी है। तो आप वीडियो को लाइक भी कर चुके हैं, लाइक नहीं कीजिए अभी तक लाइक कीजिए। अगर आपका कुछ भी ओपिनियन है वो कमेंट कर सकते हैं। किसी भी वीडियो का ऐसे ही टॉपिक सजेस्ट करना हो वो सजेस्ट कीजिए, मैं उस पर जरूर वीडियो बनाऊंगा। और मेरे चैनल पे नए जो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कीजिएगा। बस फिलहाल इतना ही, मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय।